बोलर गाड़ी रे विपुल परिमाण में कफ सिरप चालन होता बेले माड़ी बसिला सुंदरगढ़ पुलिस 235 बोतल कफ सिरप जबत करने सह 4 जन को गिरफ्त कर 46,750 टंका जबत करिछि पुलिस। बेआईन कफ सिरप चालन होता बोलर को मध्य जबत करिछि सुंदरगढ़ टाउन थाना पुलिस। आज गिरफ समस्त 4 जन अभियुक्त को कोर्ट चालान करा जायछि। गिरफ अभियुक्त माने हेले लेफ्रीपड़ा कुलीबिरा अंचल हेमंत कुसेठ, खमारबाहाल अंचल धरणी बिगर्ती एवं उज्जवलपुर अंचल जितेंद्र किसान और जम्बेश्वर चिता। यही 4 जन राउरकेला अंचल को कफ सिरप आनी दर्जीपाली अंचल विभिन्न औषध दुकान गुड़िक बिक्री करने जाऊथिले बोली जना पड़ी। आमर गतकाली इवनिंग रे गोटे इंटेलिजेंस इनपुट मिलता जे किछि पिला गोटे बोलेरो गाड़ी रे कंट्राबांड कफ सिरप इलीगाली धरिक जाउछंती एवं लोकल यूथ मान को बिक्री करने ये खबर पाइला परे हमर जो एसटीओ रो ऑफिस अछि सेठी से बोलेरो को हमर पेट्रोलिंग टीम और हमर थाना ऑफिसर इंटरसेप्ट करथिले। जांच समय से 235 बोतल 100 ml लेखा थिबा हमर कफ सिरप मिलता जो कि कोडेन फॉस्फेट से इनग्रेडिएंट रही जहाँकि थेराप्यूटिक यूज पे व्यवहार करने कथा किंतु एटा से माने विदाउट एनी प्रॉपर मेडिकल प्रेस्क्रिप्शन विभिन्न जो लोकल यूथ मानू एज ए इंटॉक्सिकेंट व्यवहार करने से बिक्री करने नौले। प्रति बोतल को से 170 रुपीज प्रोक्यूर करते अराउंड 300 रुपीज पर बोतल से विभिन्न आड़े नहीं बिक्री करुले। यही संक्रांत एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट प्रेजेंस रे ये सब कंट्राबांड कफ सिरप सीजर होती। उक्त बोलेरो गाड़ी मध्य सीज कराई 46,750 रुपीज पाखु जोटा मिलता से जबत कराई। उक्त पिला पाखु 4टा मोबाइल फोन जबत कराई। यही संक्रांत आमर टाउन पुलिस स्टेशन सुंदरगढ़ रे केस नंबर 407 अंडर सेक्शन 21C 25 एवं 29 NDPS एक्ट आम रुजु करी तार तदंत बर्तमान चली। इन्वेस्टिगेशन समय आमर जो कंट्राबांड कफ सिरप एटा गोटे एडिक्शन होती आमर लोकल यूथ मान प्रिभेंट कर आमर स्टेट पुलिस हेडक्वार्टर रू जो विगत 15 दिन धरी आप जानी गोटे ऑपरेशन प्रहार लॉन्च कराइला माननीय आमर पुलिस महानिर्देशक निर्देश मते आमर जिले में विभिन्न धरपकड़ आम जारी रखी तार प्रति आमर जिला पुलिस जीरो टॉलरेंस रही। एसपी मैडम को निर्देश मते आमर ये चढ़ाऊ आगामी दिन में जोरदार रहिबो। ये जो सप्लाई चेन जो ओरिजिन पॉइंट एवं जो लिंक गुड़ाक इनवल्व अच्छी एवं जो मैंने होती टार्गेटेड यूथ जो मान को यहाँ पहुँचा हो फॉर सेलिंग पर्पस से आम एस्टाब्लीश करुचु एवं विभिन्न दिग को जांच करी सविशेष तदंत कलापर खूब शीघ्र चार्जसीट दाखल करा आमर यही प्रकार एक्टिविटी को संपूर्ण रूप प्रतिहत करने आमर कंजॉइंट एफर्ट